हेलो फ्रेंड, रीजनिंग अड्डा में आपका फिर से स्वागत है। आज का टॉपिक है कोडिंग डिकोडिंग। जो क्वेश्चन हम आज करने वाले हैं, ऐसे क्वेश्चन पहले भी बार बार रेलवे एग्जाम में आ चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले सॉल्व करने का ट्रिक देखेंगे। ये जो आपके सामने जो ट्रिक है, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप अपने कॉपी में नोट कर लीजिए और इसी ट्रिक के थ्रू हम पूरे क्वेश्चंस बनाएंगे। जैसे A B C D E F G H I J K L M। ये याद रखना कि M के जस्ट नीचे N लिखना, आगे मत जाना। M के जस्ट नीचे N लिखना, N O जस्ट वापस स्टार्ट कर देना, P Q R S T U V W X Y Z। ओके, इतना कंप्लीट होने के बाद आप सबको नंबर दे देना। जैसे A का 1 है, B का 2, C का 3, D का 4, ऐसे करके सबको नंबरिंग कर देना Z का 26 तक। अब देखिए, हम इसी के बेसिस में सारे क्वेश्चन बनाएंगे। तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है, इन अ सर्टेन कोड लैंग्वेज AYS इज रिटन एज BAT, हाउ विल BYS बी रिटन इन दैट कोड। मतलब AYS को क्वेश्चन ने क्या लिखा है, BAT, और बोल रहा है कि BYS का क्या होगा। हमारे पास 4 ऑप्शंस है। अब इन 4 ऑप्शंस में कौन सा ऑप्शन होगा वो हमें निकालना है। ओके, तो देखिए AYS BAT। ओके, अब देखिए जो ये A है, A का क्या लिखा है, B। मतलब ध्यान दीजिए कि A के बाद क्या आता है, B। मतलब यहां पे आप क्या लिखोगे, +1। ये Y है आपका, और Y का क्या लिखा है उसने, A। तो देखिए Y के बाद आता है Z1, और Z के बाद क्या आता है, A 2। मतलब 1 2, तो मैं यहां पे क्या लिखूंगा, +2। एंड S का T लिखा गया है। तो देखिए कोडिंग में चेक करते हैं, S का T मतलब फिर +1। अब जो बोला है हमको कि हाउ विल BYS बी रिटन इन दैट कोड, मतलब BYS का क्या होगा। सेम इस चीज को आप कॉपी कर देना, सेम कॉपी कर देना, सेम। ये देखिए BYS जो हमने यहां लिखा ना, सेम आप कॉपी करना है। B का देखो, A का इसमें लिखा था ना +1, वैसे सेम B का क्या होगा +1 में, +1 C। इसने फिर Y का क्या लिखा, +2, सेम आप क्या लिखना, Y का +2। Y का +2 क्या आएगा आपका, A। S का क्या लिखा उसने, +1, मतलब क्या होगा, ऐसा क्या होगा, +1, तो जगह T। अब देखिए CAT हमारा आंसर आ रहा है, ऑप्शन नंबर A। जो भी व्यूअर्स ऐसे हैं जो फर्स्ट टाइम रीजनिंग सॉल्व कर रहे हैं, उनके लिए हम बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं। चलिए, हमारा सेकंड क्वेश्चन है, इन अ सर्टेन कोड लैंग्वेज POLISH इज रिटन हैज MLIFPE, हाउ विल DIG बी रिटन इन दैट कोड। मतलब क्वेश्चन बोल रहा है हमारा कि POLISH ये है, तो DIG क्या होगा। तो सेम चीज कॉन्सेप्ट को अप्लाई करेंगे जो फर्स्ट क्वेश्चन में अप्लाई किए, वैसे सेम क्वेश्चन हम सेकंड में भी अप्लाई करेंगे। ओके, POLISH
LISH का क्या है? MLIFPE। ओके, तो देखिए P में M कितने बार में आ रहा है, किस तरीके से आ रहा है ये देखना है। तो देखिए P हमारा यहां पर है 1 2 3, उल्टा हो रहा है, मतलब क्या लगाना पड़ेगा आपको? माइनस। और आपका सीधा चलेगा तो क्या लगाना आपको? प्लस। तो देखो भैया P का क्या आया? M, तो हम क्या लगाएंगे? माइनस। -3 हो गया। सेम सेकेंड O का क्या है? L। O का क्या है? L। तो देखिए 1 2 3, सेम इसमें भी -3। फिर वैसे सेम L का क्या है? I। तो देखिए 1 2 3, इसका भी सेम वही -3। I का F, तो देखिए I का है हमारा यहां पर है 1 2 3, सेम इस पे भी -3 अप्लाई हो रही है। S का क्या है हमारा? 1 2 3 -3, सेम इस पे भी -3 अप्लाई हुआ। H का E 1 2 3, सेम इसमें भी हमारा क्या हो रहा है? -3 का अप्लाई हो रहा है। जब आपका क्वेश्चन में ऐसा दिया हुआ है, तो जब पूछा जाए कि भाई इसका क्या होगा, तो सेम याद रखना कि आपको सब कॉपी ही करना है। अब सेम जिस तरीके से आपने इसको सॉल्व किया है उसी तरीके से सॉल्व करना, चेंज बिल्कुल भी मत करना। जैसे DIG सेम करूंगा मैं। D का -3 क्या होगा? 1 2 3, A लिखूंगा मैं यहां पे। I का क्या होगा? 1 2 3 F होगा। G का क्या होगा? 1 2 3 D होगा। अब देखिए हमारा A F D किस में आ रहा है? ऑप्शन में, सेकंड ऑप्शन में आ रहा है, तो हमारा आंसर क्या हुआ? B। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन अब करते हैं। इन अ सर्टेन लैंग्वेज नंबर का क्या लिखा है? इस रिटन हैज PXQGKY, मतलब नंबर का क्या लिखा उसने? ये लिखा। हाउ विल सीरियल बी रिटन इन दैट कोड? तो हम सीरियल का क्या लिखेंगे? सेम वही फंडा जो अब तक अप्लाई कर रहे हैं। पहले इसको सॉल्व करना है, कॉपी करना है, और यहां पर आपको पुटिंग करना है। ओके, तो वही चीज हम करते हैं। लेट्स स्टार्ट। NUMBER PXQGKY। ओके, तो देखिए N हमारा कहां है? N यहां पर है। N का क्या लिखा है उसने? N का क्या लिखा है? N का क्या लिखा है उसने? P लिखा है। तो देखिए 1 2, मतलब मैं क्या लिखूंगा यहां पर? +2। सेम सेकेंड में पहुंचा मैं, यहां पे किया। U का क्या है? X। तो देखिए U हमारा यहां पर है और X हमारा यहां पर है, तो क्या करेंगे? काउंट करेंगे 1 2 3। तो ये मैं यहां क्या लिखूंगा? +3। M का क्या है? Q। तो देखिए हमारा M यहां पर है 1 2 3 4। देखिए आप सीरियल वाइज बढ़ते जा रहा है ना, 2 हो रहा है, 3 हो रहा है, 4 हो रहा है। अब वही सेम B का हम तो खुद बोल सकते हैं हम कि +5 होगा, कॉमन सी बात है। तो देखिए 1 2 3 4 5, +5 ही हुआ। फिर E का ऑफ कोर्स 6 ही होना है। E 1 2 3 4 5 6। जब आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस में कंटिन्यू करते जाओगे तो आपको ऑटोमेटिक समझ में आने लग जाएगा। ऑफ कोर्स R का क्या होगा? देख लीजिए R यहां पर है 1 2 3 4 5 6 7। तो देखिए +7। अब सेम फंडा कॉपी करेंगे हम लोग। किसका? सीरियल का।
पहला एस का क्या होगा, +2, राइट, +2 करेंगे ना, तो देखिए हमारा एस का है, यहां पर है 1 2, यू आएगा। ई का सेकेंड वाले क्या रहा, +3 आ रहा ना, तो ऑफकोर्स ई का क्या होगा, +3 होगा, 1 2 3। एच, आर का क्या होगा, ऑफकोर्स +4 होगा। तो देखिए आर हमारा कहां पर है, यहां पर है 1 2 3 4, वी। ओके, आई का क्या होगा, बढ़ते जा रहा है ना, +5 होगा ऑफकोर्स, तो आई का +5, 1 2 3 4 5, एन हो गया ये। एंड ए का क्या होगा, +5 हुआ था तो +6 होगा ऑफकोर्स, तो ए का क्या है, +6, 1 2 3 4 5 6, जी। ओके, अब क्या करेंगे, लास्ट है, अब एल हमारा लास्ट है, अब क्या करेंगे हम, ऑफकोर्स +7। तो देखिए एल हमारा कहां पर है, पहले देखना, यहां पर है 1 2 3 4 5 6 7, एस। अब देखिए कि ये हमारा आंसर ऑप्शंस में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, फर्स्ट में, सेकंड में भी नहीं, थर्ड में, यू एच मिल गया, वी भी मिल गया, एन भी मिल गया, जी भी मिल गया, एस भी मिल गया, दैट मीन्स आपका ऑप्शन नंबर सी इज राइट। अगर आपको आज के क्वेश्चन समझ आए हो तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और आप अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे नेक्स्ट वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।